यारो आज अपन लोग करने वाले हैं छोटी पुलिस कार वर्सेस बड़ी पुलिस कार, और इन दोनों गाड़ियों में देखेंगे कि सबसे सेफ गाड़ी कौन सी है। और मैं चैलेंज करने के लिए इस सिटी की सबसे ऊंची बिल्डिंग पे आ गया हूँ, तो मजा बहुत ही ज्यादा आने वाला है। तो वीडियो को एंड तक देखना, वरना लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब याद से कर देना, क्योंकि बिना बोले तुम कर दो ऐसा हो नहीं सकता। तो सबसे पहले हम लोग छोटी पुलिस कार को जंप कराएंगे, वो देखेंगे इसका क्या रिजल्ट रहता है। तो एकदम फुल स्पीड पे मैंने इसे कर दिया है। मेरे को इसे देखकर लगता नहीं कि ये कार बच पाएगी। चलो देखते हैं। भैंस की टांग, भाई इसका तो गेट ही निकल गया। लेकिन इस गाड़ी की हालत देखने के बाद मेरे को लगता नहीं है कि ये ज्यादा सेफ है। तो फाइनली अब बारी है हमारी बड़ी पुलिस कार की, और मुझे खुद पर्सनली इससे बहुत ही ज्यादा उम्मीद है। तो चलो इसे भी हम लोग फुल स्पीड से जंप कराएंगे और देखेंगे इसकी क्या हालत होती है।